आवाज आता है। 0 to 100 में सी बेंड पाइप मिनी पंजाब कैसा साउंड करेगा, चलिए चेक करते हैं। चलो हाँ वाइड एंगल कर, चलो भाई इसको अब हम लोग भगाएंगे 0 to 100। भाई देखो, रॉयल इनफील्ड 0 to 100 करने के लिए नहीं होती है भाई। रॉयल इनफील्ड मस्ती के लिए होती है, मजा के लिए होती है, आराम से चलाने के लिए होती है। लेकिन मैं ऐसे चला देता हूँ ना तो मेरे को अपने ऊपर डाउट लगता है। खैर एनीवेज, हम लोग तो कंटेंट शूट कर रहे हैं तो आपको सारी चीजें दिखाएंगे। 0 to 100 में सी बेंड पाइप मिनी पंजाब कैसा साउंड करेगा, चलिए चेक करते हैं। भाई 100 की स्पीड में फ्लाई बाय दिया है मैंने कैफ को, जुप से निकला हूँ। मेरी सुपर बाइक रहती है तो मैं उसमें जुप से निकलता था, लेकिन अब तो यार उसकी दौर चली गई, इसीलिए मोटो व्लॉग वगैरह भी बंद था भाई। अब मोटो व्लॉग आया है जस्ट बिकॉज कैफ के पास उसका रॉयल इनफील्ड वापस आ गया है। एंड सबके साथ कुछ ना कुछ इशू है भाई। फिलहाल इसका साउंड, अरे कुछ तो मरा हुआ है नहीं देखना है ये सब मेरे को भाई साहब। वहाँ पे एक लिजार्ड नहीं, एलिगेटर जो भी है, पता है एलिगेटर नहीं होता है, कमेलियन मरा हुआ था। खैर एनीवेज, साउंड तो काफी तगड़ा है भाई। 0 to 100 काफी तगड़ा हुआ है भाई। कांपने लगती है थोड़ी सी बॉडी क्योंकि इसका हैंडल हल्का नीचे है। एंड बाकी तो सामने रिकॉर्ड, अब देखो क्लच दबा कैसा साउंड आता है आपको दिखाते हैं। भाई भयानक साउंड आता है, भयानक। साउंड आता है, भयानक भाई भयानक। कैसा था, एकदम रॉकेट की तरह गए क्या, जुप से। 0 to था उस टाइम 110 में होंगे अराउंड जो हम लोग निकले। चलो घर निकलते हैं, कैमरा वगैरह बंद करते हैं, इसको लेके घर निकलते हैं। क्या तगड़ा आवाज आता है कैफ। आवाज बहुत अच्छा आता है सी बेंड पाइप और मिनी पंजाब में भाई। भगाते हुए गए, आवाज लाउडनेस तो आया, पता चलो आपको कैमरे में चलाने में बहुत मजा आता है भाई। और ऐसे चलाने नहीं, अभी आप लोग एंजॉय करो साउंड इसका। मैं कुछ बोलूंगा नहीं, हेलमेट भी मैंने गिरा लिया, विंड नॉइज थोड़ा सा कम आएगा।
एक आरपीएम पे चलाने में बहुत सही साउंड आ रहा था भाई। अभी फिलहाल हम लोग स्लो करते हैं थोड़ा, इसका आवाज़ आपको प्रॉपर दबा दबा साउंड आएगा। अरे री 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 गियर कम किए, चक्का हल्का फंस भी गया। और भाई ये जो ग्रीनरी है, हमारा भाई तगड़ा तगड़ा ट्रिप भी हुआ है हम लोगों ने भाई। नेपाल कंप्लीट तो नहीं किया हम लोगों ने, नेपाल कंप्लीट आप कहीं नहीं कर सकते। नेपाल हमने विजिट किया था, टूरिस्ट के जैसा विजिट किया था। फर्स्ट टाइम हमारे साथ सब कुछ हो रहा था, फर्स्ट टाइम हमारा इंटरनेशनल ट्रिप था। और यहाँ से चलाना था आपको भैया, यहाँ से लेके आना था, मेरे ऊपर से जाना था। हल्ला कहीं भी घुस जाओ, थोड़ा तो जगह दो भाई बाइक वाले को। तो भाई हमारे नेपाल के व्लॉग ज़रूर देखना, एडवेंचर हम लोगों ने किया। बाकी आप लोग कमेंट करते हो कि भैया सोशल व्लॉग मत बनाया करिए, पसंद नहीं आता है। ओह माय गॉड, ये अरे बाप। ये आवाज देखो, ये आवाज बहुत खूबसूरत लगती है भाई, बहुत खूबसूरत लगती है। हम लोग वापस सिटी की तरफ घुस रहे हैं। वहाँ पे अगर चेकिंग होगा, अगर हमारे कैमरा के पास मतलब अगर हमारे कैमरे में बैटरी होगा, तब तो भाई आप लोग देखना, आप लोगों को मज़ा आ जाएगा। एग्जॉस्ट के साथ साथ हॉर्न भी बड़ा लगा हुआ है। कूद जाए भाई, कूद जाए, मेरा कंटेंट बन जाएगा। कूद जा बोल ही एग्जॉस्ट क्यों लगाए ले। अपने हाथ हम लोगों को थोड़े से टाइट करने पड़ेंगे गाइस, क्योंकि अगर आगे चेकिंग हुआ तो घुमाना होगा। देख लेते हैं है कि नहीं है क्या। लग तो ना आ रहा। कहाँ है?